खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और एबीपी न्यूज को सब्सक्राइब कीजिए। और अब खबर यह है कि यूपी के अलग अलग शहरों में आंधी तूफान से 16 लोगों की मौत हुई है। कासगंज में 3, मैनपुरी में 6 और एटा में 3 लोगों की मौत हो गई है। आगरा, रामपुर, बदायूं और पीलीभीत में एक एक शख्स की मौत हुई है। सबसे ज्यादा मौत मैनपुरी में हुई है, 6 लोगों की जान चली गई है। कासगंज में 3 लोगों की जान गई है और एटा में 3 लोगों की मौत हो गई है। आगरा, पीलीभीत और रामपुर में एक एक लोगों की जान गई है। बड़ी खबर इस वक्त की, एक तरफ पूरे देश में गर्मी से हाहाकार मचा हुआ है, दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश के कुछ इलाकों में आंधी तूफान आया जो कि जानलेवा साबित हुआ। कई लोगों की जान चली गई है। अलग अलग इलाकों में मिलाकर आंधी तूफान से 16 लोगों की मौत की खबर है।